नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज शर्मा जेसीटी कंप्यूटर एंड टाइपिंग क्लासेस के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज आप लोगों के लिए लेके आया हूं सूचना सहायक की टाइपिंग टेस्ट सीरीज की सूचना, जिसके बारे में आप लोग काफ़ी टाइम से पूछ रहे थे। देखिए, अभी जो टाइमिंग है उस टाइमिंग के बारे में हम बातचीत करेंगे, फीस स्ट्रक्चर के बारे में बातचीत करेंगे। उसके अलावा जैसे ही मैं ये न्यूज़ देता हूँ आपको, उसके बाद में मैं बची हुई वीडियो के अंदर आपको जो कीबोर्ड जिन पे मैं आपको प्रैक्टिस कराऊंगा टाइपिंग टेस्ट सीरीज के अंदर, वो कीबोर्ड मैं आपको शो करूंगा कि कौन कौन सी कीबोर्ड अभी हमारे पास अवेलेबल हैं और कौन सी कीबोर्ड हम ला सकते हैं। देखिए, मैं सबसे पहले बातचीत करता हूं टाइपिंग टेस्ट सीरीज की। तो 1 घंटे के लिए जो भी बच्चे ज्वाइन करना चाहते हैं, जैसे कुछ बच्चों की स्पीड 30, 35 की, 40 की है अभी फिलहाल, तो वो क्या है कि 1 घंटे के लिए ही ज्वाइन करना चाहते हैं, तो उनके लिए सुबह मॉर्निंग का 7 बजे से लेकर 8 बजे तक का टाइम हमने टाइपिंग टेस्ट सीरीज के लिए शेड्यूल किया है। सुबह मॉर्निंग में 7 से 8, और उसकी फीस जो रहेगी वो 1000 रुपए रहेगी 30 अगस्त तक। जैसा कि अभी नोटिफिकेशन आया, शायद में भी आपका 21-22 अगस्त को ना हो, तो अभी हमने 30 अगस्त तक के लिए वो प्रोग्राम रखा है टेस्ट सीरीज का। तो उसके अंदर आप लोगों की फीस शेड्यूल रहेगा 1000 रुपए। उसके साथ साथ जो टाइमिंग है वो रहेगी मॉर्निंग में 7 से 8। उसके अलावा अगर आप 2 घंटे के लिए टाइपिंग ज्वाइन करना चाहते हो, तो उसके लिए आपका रहेगा टेस्ट सीरीज का शेड्यूल शाम को 6 से 8 और दोपहर में 2 से 4। ये दो टाइमिंग अभी अवेलेबल है हमारे लिए, सुबह 8 से 10 और शाम को 4 से 6 में अभी 5 से 4 सीट ही केवल अवेलेबल हैं। तो उसमें हम आपको सही रूप से नहीं बता सकते क्या उसमें आपको एडमिशन दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे। बाकी क्वेरीज के लिए आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा। अब मैं आपको थोड़ा सा लैब के अंदर जो कीबोर्ड है उनकी इंफॉर्मेशन दे देता हूं कि आपको कौन से कीबोर्ड पर हम प्रैक्टिस करवाएंगे। तो चलिए देखते हैं कीबोर्ड कौन कौन से हम आप लोगों के लिए प्रोवाइड करवाने वाले हैं। शुरुआत करता हूं मैं आप लोगों के लिए लास्ट से कि अंत में हमारे पास कौन से कीबोर्ड रखे हुए हैं। देखिए, अंत में एक कीबोर्ड रखा हुआ है, ये कीबोर्ड है जेब्रोनिक्स का, ठीक है, जिसके अंदर शिफ्ट छोटा है और इधर शिफ्ट बड़ा है, एंटर बड़ा है। ये जेब्रोनिक्स का कीबोर्ड है हमारे पास। जो दूसरा कीबोर्ड है वो है प्रोडोट का, ये प्रोडोट का कीबोर्ड है दूसरा। उसके अलावा एक साइड में कीबोर्ड और रखा हुआ है, वो है कीबोर्ड लेनोवा का। देखिए, एक लेनोवा का कीबोर्ड है ये हमारे पास, जो फ्लैट वाला है थोड़ा बहुत। एक लेनोवा का कीबोर्ड उभरा हुआ भी आता है, तो इसका भी हम यूज कर पाते हैं। जो दो कीबोर्ड जो सबसे ज्यादा चर्चा के अंदर रहते हैं वो ये वाले हैं। एक देखिए डेल 216 के जो फ्लैट वाला कीबोर्ड है उसके लिए भी हम आपको प्रैक्टिस करवाने के लिए रखते हैं। उसके बाद में जो दूसरा कीबोर्ड है आप लोगों के लिए वो है डेल 212 का। देखिए, डेल 212 कीबोर्ड ये आपने काफी सुना होगा, आपके चर्चा में रहता है। उसके बाद में एक जो कीबोर्ड है अगला जिसपे मैं बातचीत करूं, वो ये कीबोर्ड है हमारा एचपी का। अब इसमें से पता नहीं बैक स्पेस कौन आज उड़ा ले गया, लेकिन ये कीबोर्ड एचपी का है जिसपे हम प्रैक्टिस करते हैं। आगे जैसे डेल के दोनों कीबोर्ड आए हैं, उसके बाद में एक और कीबोर्ड जो अभी हमारी लैब के अंदर मौजूद है वो है एसर का। देखिए, ये एसर का कीबोर्ड है आप लोगों के लिए, जिसपे हम प्रैक्टिस करवाएंगे आपको जब आप टाइपिंग टेस्ट ज्वाइन करेंगे। उसके बाद में जो एक कीबोर्ड है वो है डेल 212, जो मैंने आपको शुरुआत में पहले भी दिखाया है। चलिए एक दो कीबोर्ड और दिखाने की कोशिश करता हूं मैं आप लोगों को कि कौन से कीबोर्ड है वो। ये देखिए, एक की जो है एचपी का मैंने एक आपको पहले दिखाया था, एक एचपी का ये कीबोर्ड है जो फ्लैट वाला है। लगभग डेल के सिमिलर जैसे फ्लैट कीबोर्ड आते हैं उसके अकॉर्डिंग ये कीबोर्ड है जो एचपी का कीबोर्ड है आपके लिए। एक कीबोर्ड और रह गया जो मैं आपको अभी अभी दिखाने वाला हूं, उसमें है जो अभी हमारे पास एक कीबोर्ड है वो है लॉजिटेक का, ठीक है। देखिए, ये कीबोर्ड है लॉजिटेक का, जिस कीबोर्ड को मुझे आपको दिखाना था। उसके अलावा एक कीबोर्ड और रहा है, सॉरी मैं बताना भूल गया उसको। ये है एचपी का कीबोर्ड, ये एक एचपी का फ्लैट कीबोर्ड। एचपी के मैंने 3 कीबोर्ड दिखा दिए हैं आपको एचपी का। उसके अलावा मैं अगर आप भी बातचीत करूं आप लोगों के साथ,
पूर्ण रूप से। तो मैंने आपको डेल के 2 कीबोर्ड दिखाए हैं, डेल 212, 216, एचपी के मैंने आपको 3 कीबोर्ड दिखाए हैं, 5 लॉजिटेक का दिखाया, जेब्रोनिक्स का, प्रोडोट का। उसके अलावा आपको लेनोवा की भी मैंने 2 टाइप की कीबोर्ड आपको अभी तक दिखाए हैं। तो इन कीबोर्ड पर हम प्रैक्टिस करेंगे। टीवीएस का कीबोर्ड भी है हमारे पास मैकेनिकल वाला, लेकिन उस पर प्रैक्टिस हम कम ही करवाने की कोशिश करते हैं। देखिए, आप लोग अभी ज्वाइन कर सकते हैं। 2 घंटे की फीस स्ट्रक्चर जो है वो है 2000 रुपए, 1 घंटे के लिए 1000 रुपए। अभी आप ज्वाइन कर सकते हैं। हम 2 दिन बाद हमारी टाइपिंग टेस्ट सीरीज शुरू करेंगे। आप बाकी किसी भी इंक्वायरी के लिए हमारे कॉन्टेक्ट नंबर पे कॉल कर सकते हैं। आप लैब आ सकते हैं जो त्रिवेणी चौराहा पर स्थित है जयपुर में। तो अगर आपको कोई भी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है टाइपिंग से रिलेटेड, तो आप हमसे कांटेक्ट कीजिए, हमें टेक्स्ट कीजिए, हम आपकी समस्याओं का निदान करने की कोशिश करेंगे। जेसीटी परिवार से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय राजस्थान।